हेलो दोस्तों, मैं हूं मंजरी और मेरे चैनल टेस्ट द फ्लेवर में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूं जिसे आप सर्दी ज़ुकाम या सर्दी ज़ुकाम में होने वाले बुखार में इसे पी सकते हैं। ये पीने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो चलिए देख लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक जो चाय का कप होता है उस कप में मैंने 1 कप पानी लिया है, या आप 1/4 कप यहाँ पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने 3 लौंग ली है और 2 अदरक के पीस लिए। अदरक का थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। इन दोनों ही चीज़ों को थोड़ा सा कूट लेंगे। जिस तरह से चाय में हम डालने के लिए अदरक तैयार करते हैं, वैसे ही यहाँ पर मैंने इसे तैयार किया है और इसे हम पानी में मिक्स कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैं मिलाऊंगी 1/4 टीस्पून चाय पत्ती। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो सिर्फ 1 चुटकी चाय पत्ती डालिए, और बड़ों के लिए बना रहे हैं तो 1 टेबल स्पून या हाफ टेबल स्पून चाय पत्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे भी पानी में डाल देते हैं। इससे क्या होगा, जो आगे हम दूध इसमें मिलाएंगे पानी में, दूध की तासीर हमें यहाँ पर चेंज करनी है और उसकी तासीर चाय पत्ती से चेंज हो जाएगी। उसके बाद 7 से 8 धुले हुए तुलसी के पत्ते लिए, इसे भी डाल देते हैं। 1 बड़ा चम्मच शक्कर का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, यहाँ पर गुड़ नहीं, हम शक्कर का इस्तेमाल करेंगे और अपन टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर शक्कर को डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने दूध पहले इसलिए नहीं डाला है क्योंकि दूध में कई बार ये अदरक डालने से दूध फट जाता है, और पानी में ही सारी चीज़ें डालने के बाद अगर इसे हम 2 से 3 बार उबाल लेते हैं तो पानी यहाँ पर थोड़ा सा जल जाता है और सारे फ्लेवर्स अच्छे से इसमें ऐड हो जाते हैं। अगर यही चीज़ हम दूध में डाल के करेंगे तो दूध जल जाता है और उसकी क्वांटिटी भी कम हो जाती है। और कई बार ऐसा होता है दोस्तों, सर्दी ज़ुकाम में दूध पीने से कफ और ज़्यादा बढ़ता है, जिससे आपकी सर्दी ज़ुकाम बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए यहाँ पर मैंने दूध के साथ पानी का भी इस्तेमाल किया है और कई ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ जिससे आपको बहुत ही जल्दी सर्दी ज़ुकाम में आराम मिलता है, और सर्दी ज़ुकाम में होने वाली जो बुखार होती है उसमें भी बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। तो मीडियम फ्लेम में इसे 2 से 3 बार हम उबाल लेंगे, और आप देख सकते हैं पानी का कलर एकदम चेंज हो गया है। इसे हमें मीडियम फ्लेम में ही उबालना है। यहाँ पर अदरक, तुलसी, चाय पत्ती सारे फ्लेवर्स अच्छे से ऐड हो गए हैं, तो अब हम गैस को एकदम स्लो कर देते हैं और इसमें हम दूध मिला लेते हैं। तो इसके बाद यहाँ पर 1 गिलास मैंने दूध लिया है। दूध पहले से पका हुआ है और नॉर्मल टेम्परेचर का दूध का इस्तेमाल करेंगे। इसे हम सारी चीज़ों के साथ डाल देते हैं और मीडियम फ्लेम में पहले इसे हम 1 उबाल आने देंगे। उसके बाद एकदम गैस को स्लो करके 4 से 5 मिनट तक इसे हमें धीमी आंच में ही पकाना है। तो चलिए इसे अच्छे से एक बार हम पका लेते हैं। तब यहाँ पर दूध में एक उबाल आ चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो कर देंगे। धीमी आंच में 4 से 5 मिनट तक हम इसे पकाएंगे, और इसके बनने के बाद मैं आपको बताऊंगी दोस्तों आपको इसे पीना कैसे है और कितनी बार आप इसे दिन में पी सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम आज मेरा वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और जब ये अच्छे से पक जाएगा तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा। दोस्तों, कई बार क्या होता है, बच्चों को अगर सर्दी ज़ुकाम हो जाए तो उन्हें हम अदरक वाली चाय नहीं दे सकते, उन्हें हमें दूध ही देना होता है, और हल्दी वाले दूध का टेस्ट उन्हें अच्छा नहीं लगता। तो उन चीज़ों की जगह पे आप उन्हें ये बनाकर पिला सकते हैं, जिससे बच्चों को इसका टेस्ट भी अच्छा लगेगा, और कई सारी चीज़ें इसमें मैंने जो मिलाई हैं उससे सर्दी ज़ुकाम में भी उन्हें बहुत आराम मिलेगा। और कुछ लोगों को दोस्तों हल्दी से एलर्जी होती है, या वो हल्दी की गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पाते, तो ऐसे लोगों को ये रेमेडी बहुत ज़्यादा सूट करती है और इससे बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। दूध को पकते हुए 4 से 5 मिनट तक हो चुके हैं। अब ये बिल्कुल तैयार है। हम गैस को बंद कर देते हैं। बहुत ज़्यादा गहरे रंग आने तक हमें इसे नहीं पकाना है, और एक ग्लास में इसे छान लेते हैं। और दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम है तो आप इसे बनाकर चाय वाले कप से 2 या 3 बार दिन में ले सकते हैं, और बच्चों को भी 1 से 2 बार दे सकते हैं। और आप कोशिश करिएगा कि इसे गर्म ही पीजिए। गर्म पीने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, ठंडे पीने से इसमें आपको कम ही फ़ायदा मिलेगा। और दोस्तों, बदलते हुए मौसम में या बारिश में भीग जाने के बाद आप इसे बनाकर पी सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आपको आराम मिलेगा और सर्दी ज़ुकाम भी आपको नहीं होगी। और ठंडी के मौसम में तो आप इसे डेली बना के पी सकते हैं। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और एक बार इसे घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।